दुखी तो नहीं है, भेष बदल करके गए थे। और एक आज का राजा है जो जहाज में बैठ करके देख रहे प्रजा के हाल समाचार। राजा ऐसा नहीं होता है, राजा को कभी कभी छिप करके भी आना पड़ता है देखने के लिए प्रजा सुखी है या दुखी है। तो भगवान शंकर कहते हैं कि मैंने तेरे धैर्य की परीक्षा के लिए तुझसे तेरी स्त्री को मांगा था। तो भद्रायु कहते हैं उस समय, राजा कहते हैं एक एव वरो नाथ यद भावान परमेश्वर भवता प्रपत्तस्य मम प्रत्यक्षताम गता। हे नाथ, मेरा एक ही वर है। आपने कहा कि वरदान मांगो ना, तो आपसे एक वरदान मांगना चाहता हूं। एक ही वर है जो कि आप परमेश्वर ने सांसारिक ताप से संतप्त मुझको प्रत्यक्ष दर्शन दिया है। हे नाथ, फिर भी यदि आप अपनी कृपा से वर देना ही चाहते हैं तो मैं वरदाताओं में श्रेष्ठ आपसे यही वरदान मांगता हूं कि हे महेश्वर, माता के साथ मेरे पिता वज्रबाहु तथा स्त्री सहित मैं आपके चरणों का सदा सेवक बना रहूं। जो पद्माकर नामक यह वैश्य है तथा सनय नामक उसका पुत्र है, इन सब को सदा अपना पार्श्ववर्ती बनाइए। मैं यही मांगता हूं आपसे। मैं राजपाट धन वैभव कुछ नहीं मांगता हूं, केवल आपके चरणों को ही मांगता हूं। तो उसी समय रानी कहती है चंद्रांगदो मम पिता माता सेमंतिनी च मे तयोर्यो च महादेव तत्पार्श्वे सन्निधि मुदा। उस राजा की रानी कहती है, हे महादेव, मैं भी कुछ मांगना चाहती हूं आपसे कि मेरे पिता चंद्रांगद और मेरी माता सीमंतनी, इन दोनों के लिए प्रसन्नता पूर्वक आपके समीप निवास की याचना करती हूं कि आप सदा मेरे माता पिता के ही निवास के सामने रहें, ताकि आपका दर्शन उनको रोज होता रहे। भक्त वत्सल पार्वती पति प्रसन्न होकर के दोनों को कहते कि ठीक है, ऐसा ही होगा, मैंने तुम दोनों को ये वरदान दे दिया। इस प्रकार कह करके उन दोनों को वरदान दे करके भगवान शंकर और भगवती पार्वती वहीं पर अंतर्धान हो जाते हैं। बोलो शंकर भगवान की। इस प्रकार अव्याहत पराक्रम वाले राजा 10,000 वर्ष पर्यंत राज्य करके और अपने पुत्र को राजभार दे करके और सदा के लिए भगवान शिव के लोक चले गए। बोलो शंकर भगवान की। ये हैं भगवान शंकर जो सदा सबकी रक्षा करते हैं। प्रभु प्राणनाथ विभु विश्वनाथ, प्रभु प्राणनाथ विभु विश्वनाथ, जगन्नाथ नाथ सदा नंद भाजं भवा भव्य भूते स्वरं भूतनाथं शिवं शंकरं भूमि सानमीडे गले मुंडमाला तनो सर्पजारं महाकाल कालं गणेशाधिपालं जटा जूट गांगो तरंग विशालम शिवं शंकरं भूमि शानमीडे मुदा करं मंडनं मंडयन्तं महामण्डलं भस्मभूषाधरन्तं अनादिमयपारं महामोहमारं शिवं शंकरं भूमि शानमीडे तटाधो निवासं महाटाट
हासं महापापनाशं सदा सुप्रकाशं